सुबह सुबह इतना क्या बारिश हो गया कि गली में इतना पानी भर गया। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है समीर और अपने दोस्त आसिफ के साथ उजैर के पास चले जाते हैं। फिर हम तीनों उजैर के धन्नों पे बैठ के कहीं टहलने निकल जाते हैं। लेकिन मोहल्ला में आते ही बारिश शुरू हो जाता है। उतने पे ये लड़का दिखता है जो घर से डांट खाकर बारिश में भी कोचिंग जा रहा था, जो ये नहीं चाहता। और ये लड़का जो अपना बॉडी दिखाते हुए आसिफ को बोलता है, तनी किनारे हो जाओ, हमको नहाना है। उसके बाद उछल कूद करते हुए नहाने लगता है। लेकिन तभी सामने से अमन दिखता है जो कि आज दुकान ना जाकर बारिश में नहा रहा था। फिर धीरे धीरे बारिश तेज होने लगा तो हम भी नहाने लगे और अमन को हाई स्विमिंग पूल में कूदने को बोले तो मुस्कुराने लगा। बारिश में नहाने के बाद आ गए आसिफ के घर। तो आज का व्लॉग यहीं समाप्त होता है। सब्सक्राइब।